तो राम राम भाई सभी दोस्तों को। आज है मेरा साइट पे जाने का तीसरा दिन। तो आज यहाँ जो काम हो रहा है, ये प्रॉप्स निकल गए थे इसके, और यहाँ पे जो ब्रिक वर्क का काम हो रहा है वो साइड पे होगा, इसमें उस वॉल पे ऊपर की तरफ इसके जो प्रॉप्स थे वो आज निकाल दिए हैं। और गाइस कमेंट में बताना जरा कि ये स्टील किस वजह से दिख रहा है। और अभी काम है यहाँ फिलिंग करने का। जो ये नीचे वाली ग्राउंड लेवल है, इसको ये 2 फीट ऊपर तक, ये बीम की हाइट तक लाएंगे इतना। ये फ़िलहाल ब्रिक वर्क शुरू हो गया है सुपर स्ट्रक्चर के ऊपर, ठीक है। ये जो इस बीम के जो टॉप है इसके नीचे होता है सब स्ट्रक्चर, और अब सुपर स्ट्रक्चर पे काम चल रहा है। तो ये जो ब्रिक वर्क में जो हम सीमेंट और सैंड का जो मिक्सचर होता है उसको 1/6 का यूज़ करते हैं।